The very first concept that we will understand in percentages is the choice of variables. All right. Now, this is very fundamental. As I said, today's class is very basic, but you know, this would help you in different types of many, many questions. आज जो हम लोग सीखेंगे, ये बहुत सारे questions में आपको help करेगा in CAT to build speed, right? The choice of variables in percentages is very important, right? Keep noting everybody. एक simple सा एक copy में note बनाते जाना है. So, what is percent? Percent means out of 100. Per means out of and cent means 100. If I say a percent, right, what I am saying is a by 100. That is very simple. So, now this is a by 100. So, this itself says that this can also be treated as a fraction, right? Because it is something by 100, it is a fraction. Yes. So, write the definition itself creates the scope for percentage fraction equivalence. Now, this is something which will be very helpful in understanding variables, right? Now, what is the meaning of in mathematics? Of means multiplication. So, if I say a percent of b, what do I mean? A percent is a by 100, of means multiplication. So, it means a by 100 into b. So, this becomes a into b by 100, right? So, that is what percentage means. This is something which we have done in school. Now we will see how we can actually use percentage and fraction as equivalents to better take variables. So I'm deleting this. As I said, you need to keep writing, scribbling down, right? Okay. Now, percentage fraction equivalence. So if everybody make a note of this, this is something which every CAT aspirant should remember. Because it's very, very important, right? Let's check this out. Okay. So, I'll write the percentages and the fractions here. And we will do some basic maths and understand, okay? So, 1 by 1 is 100%. So, how do you convert a fraction into a percentage? You multiply it with 100. Got it? Because the fraction was by 100, if you have to convert it into percentage, you need to multiply it with 100. Right? Percentage is nothing but fraction into 100. ये अपने को याद रखना है. That is the relation. Percentage fraction equivalence. What that, this is the concept that we are trying to understand. ठीक है. 1/2. 1/2 is how much? 50%. Right? तो आपको ये common percentages पता होने चाहिए. ठीक है. तो ये इसी तरीके से just keep noting down. All right? मैं यहां पर लिख रहा हूं, आप भी साथ साथ लिखते जाओ. 33.33%. नाउ 3 बार वी कॉल इट रेकरिंग, है ना, रेकरिंग डेसिमल. 33.33%. 1/4 इज 25%, राइट. 1/5 इज 20%. 1/6 16.66%. बार है वो, है ना, रेकरिंग. 16.6 बार. 16.66%. मैं चैट में लिख रहा हूँ ना. 1/7 इज 14.2857. ये वन ये पूरे पे बार है, ठीक है, परसेंट. प्लीज नोट डाउन एवरीबडी. 1/8 इज 12.5%. 1/9 इज 11.11%. 1/10 इज 10%. 1/11 is 9.09%. 1/12 is 8.33%. आप लोग ऐसे ही लाइन से वो जैसे मैंने लिखा था टेबल वाइज कॉलम वाइज लिखते जाओ. 1/13 is 7.69%. 1/14 is 7.14%. 1/15 is 6.67%. 1/20 तक सबको याद होना चाहिए. ये सब चीजें टाइम बचाती हैं, है ना, जब एप्लीकेशन में जाओगे तो. वी विल सी, आई विल एक्सप्लेन. 1/17 इज 5.88%. 1/18 इज 5.55%. 1/19 इज 5.26%. एंड 1/20 इज 5%.
अल्सो एन इंटरेस्टिंग ट्रेंड यहाँ पर, इसके आगे भी हम लोग पांच याद करना बहुत आसान है। पहले यहां तक एवरीबडी प्लीज नोट डाउन, नोट डाउन एंड लेट मी नो वंस डन। वेरी बेसिक थिंग वी आर लर्निंग हियर दैट टू कन्वर्ट अ फ्रैक्शन इनटू अ परसेंटेज यू नीड टू मल्टीप्लाई इट विद 100 एंड सम बेसिक वैल्यूज यू शुड रिमेंबर एटलीस्ट टिल 20, ये लिख लेना है। और एक बार में याद नहीं होगा, यू नीड टू कीप रिवाइजिंग इट ऑल द टाइम, है ना, देन यू विल बी एबल टू रेक्टोफाई इट। ठीक है, इससे टाइम बचता है कैलकुलेशन में। ओके, सो मेनी ऑफ यू हैव रिटन, आई एम क्लियरिंग द स्क्रीन। तो 1/25 एक अगर आप लोग ट्रेंड देखो, एक बार इसको समझा रहा हूं तो आगे का भी याद हो जाता है। देखो 1/20, नाउ दिस इज बाय वेरिफिकेशन, देयर इज नो लॉजिक, है ना। इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज इज हाउ मच, 5%। ठीक है, 1/25, बीच में गैप छोड़ के ऐसे ही लिखो सबको, राइट डाउन इन द कॉपी एवरी वन। 1/25 विल बी हाउ मच, चैट में बताओ। 1/25 इज 4%, राइट बिबू। सो गैप दो और इस तरीके से लिखो। ओके, नाउ गो टू योर लिस्ट एंड टेल मी व्हाट वाज 1/19, व्हाट वाज 1/19, 5.26। ठीक है, इसमें से 0.26 माइनस किए तो कितना आया, 5 आया। यस एवरीवन, अब 2 घटाते जाओ, 2.6 से 2 घटाओ, अब इस 5 में से 0.24 माइनस करो, कितना होगा, 26 घटाया था ना, 24 डिक्रीज करो, राइट। सो 1/20 4.76%। अब फिर 24 के बाद 2 माइनस करो, माइनस करो 2, दैट विल बी 1/22, 4.54%। अब 20 माइनस करो, 2 के बाद 20, वन बाय 23, 4.34। अब 20 के बाद 18 माइनस करो, 1/24 4.16, एंड लास्ट 18 के बाद 16 माइनस करो तो 4 आ जाएगा। तो ऐसा पैटर्न होता है, तो याद करना आसान है। मतलब 1/19 आपको याद है 5.26%, है ना। तो उसके बाद 0.26, फिर 0.24, फिर 0.22, ऐसा करते करते टिल 0.16 करके आप 1/25 तक पहुंच जाओगे। ऐसे कुछ या पैटर्न मिल जाता है तो इट्स वेरी इजी टू रिमेंबर इट फॉर लाइफ। नोट इट डाउन, डिड एवरीबडी अंडरस्टैंड दिस? दिस इज 24 लेस, दिस इज 22 लेस, दिस इज 20 लेस, देन 18 लेस, एंड देन फाइनली 16 लेस, दैट इज द पैटर्न। प्लीज नोट दिस डाउन। Did everyone understand this? Please reply on chat. समझना नहीं है इसमें, याद रखना, ये एक पैटर्न है। So the thing I am saying is कि ऐसे याद रखोगे तो याद रहेगा, that's it. Okay, so we have written down till 1/25, है ना, percentage fraction equivalence, right? We can actually look at another kind of particular pattern in these fractions. Let me show you that also. एक और पैटर्न होता है यहाँ पर, है ना। स्टैट एक्सपर्ट्स को पैटर्न पता होना चाहिए ना, that is what helps you gain speed wherever it is required. Let's check this one out. This is very interesting. As I told you, 1/7
इज, सबको लिखो, राइट इट इन योर कॉपी साथ साथ. 1/7 एज अ परसेंटेज इज 14.28571. दिस होल रेकर्स, ये पूरा ही रिपीट करता है. ठीक है. नाउ इफ आई आस्क यू व्हाट विल बी 2/7, ठीक है, 2 × 28, तो यहां से स्टार्ट कर दो बस, और कुछ नहीं, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा. देखो 14 × 28, तो 28.571 आंसर. इफ आई आस्क व्हाट इज 3/7, 3 जा कितना होता है बताओ चैट में जल्दी फास्ट, व्हाट इज 14 3 जा 42, तो यहां से स्टार्ट कर दो. 14.85, समझ में आया सबको? 1/7 वाले का मल्टीप्लिकेशन इतना सिंपल होता है. यू जस्ट नीड टू लुक एट दिस एंड राइट डाउन. गॉट इट? व्हाट विल बी 4/7? ऐसे खुद से करके बताओ, व्हाट विल बी 4/7? फोर्टीन फोर जाए हाउ मच? नो 57 वाला ना, 57.1. मतलब एग्जाम में आप डायरेक्टली ऐसे देख कर लिख सकते हो रादर देन ट्राइंग टू फाइंड द एग्जैक्ट वैल्यू. दिस इज फॉर केसेस 1/7 एंड इट्स फ्रैक्शन फ्रैक्शन मल्टीपल्स. नोट इट डाउन प्लीज एवरीबडी एंड आई होप दिस इज क्लियर. नोट दिस डाउन. Guys, please reply in chat. Did you understand this? What's happening here? ये cyclic property समझ में आया? Yes. Okay. So this was the basics of fraction. Now, let's understand the equivalence thing with some examples. So let's see. Now this becomes interesting when you try to look at the increase and decrease. So in percentages, the choice of variable is very important. All right, let's see. You must have seen in school that quite often, at times you can solve a question by taking the base variable as 100, or taking it as 1, or taking it as x. Right. Now in order to avoid fractions, you can take it as anything. Actually, you can take it as 4 also or 3 also. This is something. Many of us did not used to think in school. All right. Now the choice of variable should be such. So what are we talking about? We are talking about the choice of base variable. Base variable can be anything in percentages, right? Because the percentage value the change depends on the base. So the choice of base variable should be such that you avoid fractions and make calculation easy. Make calculation easy. That is the fundamental thing that you need to keep in mind. With respect to the base variable, then you choose the relative variable. And if you work like this, you minimize taking extra variables, because taking variables is a problem in maths. Then more the number of variables, the more number of equations you need to make to solve a question. Okay. So taking variables is very fundamental to arithmetic. Okay. So let me take you to understanding of this. Let's start with a very simple example. I am writing in chat box. We'll play small games, right? Now you will be taking variables and we'll learn that process, how fast your mind should work. So if I say A's salary is 20%, yeah, let's take it
50% ऑफ बीज सैलरी। किसी का ऑडियो ऑन है, प्लीज क्लोज कर दो। ए सैलरी इज 50% ऑफ बीज सैलरी, सो व्हाट विल बी योर वेरिएबल्स, राइट इट डाउन। हाउ विल यू स्टार्ट दिस क्वेश्चन, व्हाट विल बी योर वेरिएबल्स एवरीबडी। Yes. So think that Kaushik has been thinking here. Okay. Think first, try to identify the base variable and the other one becomes related. Now, since this is a concept class and very important class, let's check this out. क्या नहीं करना है, ये नहीं करना है। स्कूल में ऐसे करते थे क्योंकि स्टेप मार्क्स मिलता था, है ना, और टाइम का रश नहीं होता था। ए का सैलरी, ए को लिया एक्स, बी को लिया वाई, तो एक्स इज इक्वल टू 50% एज अ फ्रैक्शन यूज कर सकता हूं, 1/2 वाई, एंड देन तुम लिखते थे वाई इज इक्वल टू 2x। एवरीबडी जिसको फंडामेंटल एकदम बेसिक लिखना है वो लिख लो, ये समझ में आया ना। एक्स इज 50% ऑफ वाई, तो वाई इज ट्वाइस ऑफ एक्स। यस, ठीक। बट अपन ऐसे स्टार्ट नहीं करेंगे, है ना, कैट में स्पीड बिल्ड करना होता है, तो अननेसेसरी दो वेरिएबल लेंगे ही नहीं। वी विल डायरेक्टली स्टार्ट विद द फाइनल स्टेप, ठीक है। सो हाउ डू वी डू दैट, लेट्स चेक दिस आउट। कैसे हम लोग डायरेक्टली फाइनल स्टेप पर जाएंगे, बाय थिंकिंग इन टर्म्स ऑफ द बेस वेरिएबल, जस्ट इन टर्म्स ऑफ द रिलेटिव एंड बेस वेरिएबल एंड द फ्रैक्शन। ओके, बड़ा मजा आएगा ना, बहुत फास्ट ऐसे ही वर्क करता है माइंड, है ना। दीज थिंग्स वी नीड टू अंडरस्टैंड। देयर आर टू here, let's say there are two people A and B. So what is 50%? 50% of the fraction is how much? Batao. One by two. Yes. So I will take kis aur usme kiska kam hai? A ka. So I learn taking variables like this. Aise lete hai variables. Dekho step bache. 1/2, तो एक को 1 बना दिया, दूसरे को 2. नाउ सिंस रेशियो है, आई कैन मल्टीप्लाई इट विद एक्स बोथ साइड, एक्स बाई 2x, तो एक का x, दूसरे का 2x. कितना सिंपल है, बट अगर ऐसे सोचेंगे तो टाइम बचेगा, है ना। हर क्वेश्चन में टाइम बचेगा ना, हर जगह वेरिएबल लेना होता है। सबको समझ में आया, जस्ट लुक एट द फ्रैक्शन 50%, 1/2, तो इसका 1, इसका 2, इसका x, इसका 2x. Everybody got it? Got this method? Anyone having any doubt? किसी को doubt हो रहा है तो वो okay. तो फिर ये हम लोग basic समझ गए, right? तो same तरीके से do this one. A's salary is 60% ऑफ बी सैलरी। बताओ क्या क्या होगा, व्हाट विल बी द वेरिएबल्स। राइट डाउन द आंसर। Yes, correct. So directly socho. 60% as a fraction is how much? 6/10. In the shortest form, that means how much? 3/5. So ek 3x, ek 5x. That's it. 60% is 6/10, that is 3/5. So 3x or 5x. Correct. Got it, everybody? इस
तरीके से आप फंडामेंटली फास्ट वर्क कर सकते हैं। अब इंटरेस्टिंग तब होगा जब वी विल बी टेकिंग, अभी तो ऑफ था, जब डैन वाला केसेस लेंगे। सो टू अंडरस्टैंड दैट लेट्स गो टू परसेंटेज फ्रैक्शन इक्विवेलेंस इन केस ऑफ इंक्रीज और डिक्रीज इन परसेंटेज, राइट, एंड देन हाउ वी टेक वेरिएबल्स, बिकॉज एक्चुअली में वैसा क्वेश्चन ज्यादा आएंगे। ठीक है, तो बट जस्ट लेट मी बी श्योर अगेन एवरीवन, जो लोग नहीं रिप्लाई किए हो, समझ में आ रहा है कैसे ले रहे हैं वेरिएबल? ओके, ऑल राइट, गुड। As I told you, this is very fundamental. लगेगा कि बहुत बेसिक है, बट यहीं पे तो डिफरेंस होता है। यू सी अ कैट 99th परसेंटाइलर, यू विल सी कि वो अच्छा जो टॉपर है वो तुरंत से इक्वेशन बना ले रहा है। टू गेट टू एन इक्वेशन, सब उससे पहले व्हाट इज रिक्वायर्ड, इट इज रिक्वायर्ड दैट यू टेक करेक्ट वेरिएबल्स, मिनिमम वेरिएबल्स, है ना, एंड यू अवॉइड फ्रैक्शंस। दैट इज हाउ योर माइंड शुड वर्क व्हेन यू सॉल्व एनी क्वेश्चन, है ना, दैट इज द पॉइंट। सो लेट्स स्टार्ट विद नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस डिस्कशन, that is we are on percentage fraction equivalence only and choice of variables, but what we are learning today is percentage increase or decrease. Now what we are learning now is percentage increase and decrease, and we will see how it is done in terms of fraction also. So let me take some examples here. 1/5, saath saath likho everybody, 1/5 is 20%. 1/8 is 12.5%. Let me take one more case here. Let's say 1/4, 5%. Okay. Now, how do you incorporate for? How do you accommodate for percentage changes? So currently heading अपने ये लिखने के बाद कॉपी में लिख लेना, वी आर फर्स्ट ट्राइंग टू अंडरस्टैंड परसेंटेज इंक्रीज, परसेंटेज इंक्रीज। तो इफ आई से दैट द वैल्यू ऑफ समथिंग हैज इंक्रीज, तो व्हाट वी यूज्ड टू डू इन स्कूल वाज वी यूज्ड टू राइट लाइक दिस, फाइनल, सपोज फाइनल वैल्यू इज इक्वल टू इनिशियल वैल्यू प्लस P percent, let's say P is the increased percentage, P percent of the initial value. See, ka P percent increase hoga. If I take I as common, I will get F is equal to I times 1 plus P by 100. Likhte jana, no? 1 plus P by 100. Now, I can further write as F is equal to I times P by 100 is fraction. ये तुम लोग देख चुके हैं, या तो मैं वैसा कर सकता हूं या तो मैं LCM ले लूंगा, तो either I can write it as 100 plus P by 100, 100 plus P by 100, or I can also write it as I times 1 plus F. Because P by 100 can also be written as F. So, if you see, rather than adding, finding out percentage and then adding, you know, we can directly make a formula where we say that final value is equal to multiplier times the initial value. Final value is equal to multiplier times the initial value. मल्टीप्लायर कैन बी रिटन इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, ये वाला केस, कैन ऑल्सो बी रिटन इन टर्म्स ऑफ फ्रैक्शन, ये वाला केस, दिस इज द मल्टीप्लायर। बाय थिंकिंग लाइक दिस वी विल डायरेक्टली फाइंड द मल्टीप्लायर एंड मल्टीप्लाइड विद द इनिशियल वैल्यू, देयर बाय रिड्यूसिंग अ कपल ऑफ स्टेप्स, कि मल्टीप्लाई किया, एड किया, सब्ट्रैक्ट किया, एक्सेट्रा। अगर ये परसेंटेज डिक्रीज होता है ना, नाउ आई एम अकोमोडेटिंग द डिक्रीज पार्ट एज वेल, and it doesn't take anything much. All you need to do is put a minus here. This
would be माइनस. एक बार इसको नोट कर लो, यू नीड टू अंडरस्टैंड. हम लोग डायरेक्टली वर्क करेंगे जब वैल्यू चेंज हो रही है, तो वी विल डायरेक्टली से फाइनल वैल्यू इज इक्वल टू मल्टीप्लायर टाइम इनिशियल इनिशियल वैल्यू. फाइनल वैल्यू इज इक्वल टू मल्टीप्लायर, दैट्स अ कोएफिशिएंट, राइट, मल्टीप्लायर टाइम्स इनिशियल वैल्यू. दैट इज अ फंडा विच विल हेल्प अस सेव टाइम. अब ये समझने में ये मतलब ये कॉमन सेंसिकल चीज है, सिंपल चीज है, बट अप्लाई हर कोई नहीं कर पाता है. बिकॉज जब तक कॉन्शियसली इसको बार बार अप्लाई नहीं करो ना, आप एक्स्ट्रा स्टेप कर ही देते हो. ठीक है, सो दैट इज समथिंग विच यू नीड टू अवॉइड. जस्ट नोट दिस डाउन एवरीबडी एंड टेल मी, इज दिस डन? ओके अंजलि, अमीशा, ओके, ऑलराइट. अदर्स? ऑलराइट मीरा, गुड. तो लेट्स मूव टू द ओके जिशान, नेक्स्ट स्टेप. नाउ व्हाट वी हैव लर्नड हियर इज फाइनल वैल्यू इज इक्वल टू मल्टीप्लायर टाइम इनिशियल वैल्यू, राइट? एंड दैट मल्टीप्लायर, लेट्स नाउ वर्क दिस आउट हियर, ओके, इन दीज नंबर्स दैट वी हैव टेकन. जैसा कि मैंने कहा, इन द केस ऑफ परसेंटेज, मल्टीप्लायर इज 100 प्लस और माइनस परसेंटेज बाय 100. ठीक है, सो लेट्स प्ले मल्टीप्लायर मल्टीप्लायर नाउ, एंड देन दिस सॉल्व दिस थिंग विल बिकम मोर क्लियर. सो इफ 20% इज द मल्टीप्लायर एंड वी आर टॉकिंग, लेट्स टेक इंक्रीज फर्स्ट. ठीक है, सो इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, व्हेन 20% इज द इंक्रीज, मल्टीप्लायर कितना होगा? एवरीबडी, 120 बाय 100. कोई डाउट या क्लियर? समझ में आ रहा है? या टाइम टू टेक इट एज 1.2, यही करते थे ना, 20% इंक्रीज हुआ तो मल्टीप्लाई इट विद 1.2. ठीक है, कोई डाउट? क्लियर? ओके, नाउ 12.5% इंक्रीज. 12.5% इंक्रीज मींस 12.5 बाय 100 ऐड हो रहा है, सिंपल. सिमिलरली लास्ट वन, तो रादर देन फाइंडिंग दैट परसेंटेज एंड एडिंग, हम लोग सीधे ऐसे मल्टीप्लायर लेंगे. सो वी विल से फाइनल वैल्यू इज इक्वल टू 1.25 टाइम्स द इनिशियल वैल्यू. गॉट इट एवरीबडी? यस, ओके. नाउ व्हेन यू डू दिस इन टर्म्स ऑफ फ्रैक्शन, बिकॉज रिमेंबर वी हैव ऑल्सो लर्न दैट फाइनल वैल्यू इज इक्वल टू इनिशियल वैल्यू इनटू वन. मैं अगेन इंक्रीज की बात कर रहा हूं, मल्टीप्लायर पे ऐसे भी ले सकते हैं, है ना. यहां पर एक इंटरेस्टिंग चीज सीखो, आप कैसे टाइम सेव करते हो. ठीक है, तो अगर मैंने कहा कि लेट्स से इंक्रीज इज बाय 1/5, ठीक है, 1/5 इंक्रीज है, तो एक चीज पहले समझते हैं. कोई भी वन मल्टीप्लायर विल बी हाउ मच? मल्टीप्लायर विल बी 1 प्लस फ्रैक्शन. फ्रैक्शन कैन बी रिटन इन द फॉर्म p/q. That is what a fraction is, numerator by denominator. जब LCM लेते हो तो क्या आता है? q+p/q, यानी denominator plus numerator by denominator. This is multiplier when you are increasing. When I am decreasing, multiplier is 1 minus f, which means 1 minus p/q, which means q-p/q. माइनस पी बाय क्यू. ऑल राइट एवरीबडी, विच मीन्स डिनोमिनेटर माइनस न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर. मतलब हम लोग डायरेक्टली याद कर सकते हैं, इन केस ऑफ फ्रैक्शंस द मल्टीप्लायर विल बी आइदर इंक्रीज है तो डिनोमिनेटर में न्यूमरेटर ऐड कर दो, डिक्रीज है में न्यूमरेटर माइनस कर दो. नोट करो, आई विल एक्सप्लेन कैसे ये सारी चीजें हम लोगों को फास्ट बनाएंगी. जस्ट नोट दिस डाउन.
Yes, others done. Okay. Now see, let's again go back to these values. Now in terms of fraction, we will try to understand this multiplier thing. Now if I say, pay attention everyone, value of a rented flat, okay, my chat mein likha hua na, increased by 20%, ठीक है, तो इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू को ऐसा लिख सकते हैं, ये समझ में आ रहा है तुरंत से, मतलब मेरे को तो एक सेकंड भी नहीं लगेगा ये सोचने में, यही तुमको भी सीखना है, कितने लोगों को ये समझ में आ रहा है? गुड, किसी को डाउट हो रहा है तो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, देखो यही चीज हम लोग सीख रहे हैं ना, व्हेन यू से इंक्रीज बाय 20%, व्हाट इज 20% एज अ फ्रैक्शन, 1/5 एंड इट इज इंक्रीज, तो 5 प्लस 1/5, डिनोमिनेटर प्लस न्यूमरेटर बाय 5, 5 प्लस 1/5, हाउ मच इट बिकम्स, 6/5, है ना, इंक्रीज वैल्यू इज हाउ मच, सो व्हाट यू गेट हियर इज फाइनल वैल्यू इज इक्वल टू 6/5 टाइम्स द इनिशियल वैल्यू, गॉट इट, this is what we were learning. Now that means final by initial is equal to 6/5. Yes. Now when you get something like this, that is what I said. Now you can take it as 6x and 5x. Ab batao sabko ye dekh ke samajh mein aaya? 20% means 1/5. Increase means 6/5 is the multiplier. So f by I is 6/5. And then we add x upar niche. Final is 6x, initial is 5x. Others, जो लोग नहीं लिखे हो अभी बताओ, समझ में आ रहा है? ना? So quite often, I'll tell you, मतलब I always tell my students that I am a student teacher because I have been a student and now I am a teacher. When I was a student, I used to feel that books or most teachers, what they do is they focus on the difficult question banao. They don't teach us how did they choose the variables. They don't make us practice that. That is why I focus a lot on these things, because you know, you cannot make students good or better than you unless you tell them that how are you doing what you are doing. Because people don't understand it, people won't be convinced. I cannot just take 5x and 6x and tell you ki, aisa lena hai, 20% hai, to 5 ka 6. Right? You need to understand ऐसा हो कैसे रहा है, है ना? So this class is very important and I believe if you understand from the beginning, you will start thinking like an expert, है ना? So let me take another example, है ना? अब ये ऐसे variable, तुम लोग बताना what will be the answer, ठीक है? What will be the variables, ठीक है? तुम लोग बताना. बहुत सिंपल बताओ, फिर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट करूंगा, पहले इसको बताओ. राहुल सैलरी डिक्रीज बाय 25% इन दिस लॉकडाउन, सो व्हाट विल बी द वेरिएबल्स? यस, गुड, 3x 4x 4x 3x, करेक्ट, 25% as a fraction. अब ये माइंड में हो जाता है ना, सो इट्स सो सिंपल, राइट? 25% as a fraction is 1/4. When it is decreased, तो डिनोमिनेटर माइनस न्यूमरेटर, सो 4 - 1 = 3/4. सो इफ इट इज 3/4, 1 is 3x, अदर इज 4x, विच मीन्स एंड इट्स अ डिक्रीज, सो इनिशियल सैलरी कितना होगा? 4x, फाइनल सैलरी कितना होगा? 3x. Are we clear?
एंड अदर्स, जो लोग रिप्लाई नहीं किए हैं, समझ में आ रहा है? ऐसे आप बहुत टाइम बचा लेते हो ना, रादर देन टेकिंग मल्टीपल वेरिएबल्स और रादर देन टेकिंग वो स्टेप बाय स्टेप दिस माइनस दिस करना, माइंड में ये प्रोसेस याद हो जाना चाहिए, है ना? सो लेट्स लेट्स प्ले अनदर गेम. ओके, नाउ दिस वन. चलिए वेरिएबल बताइए. करेक्ट, 3/8 इंक्रीज, 8/8. तो अगेन द सेम थिंग है ना, 3/8 का इंक्रीज. तो सिंपल ऐड कर दो, कितना आ गया, 11/8. फाइनल 11x, इनिशियल 8x. दैट इज, दिस इज द बेस्ट 100th percentile वे टू चूज वेरिएबल्स इन कैट, है ना, बाय अंडरस्टैंडिंग द फंडामेंटल ऑफ बेस एंड रिलेटिव वेरिएबल. आई होप एवरीबडी इज क्लियर ऑन दिस. वन लास्ट बिफोर वी मूव अहेड. बनाओ. राहुल सैलरी इंक्रीज बाय 37.5%. Correct. Very good. Very good. Now the key to this question was, one by eight is 12.5%. 1/8 is 12.5%. राइट, ये सब प्रैक्टिस रहेगा ना तो ये सीख समझ पाओगे. इसको इंटू थ्री करो, कितना आएगा, 37.5%. आरएचएस अगर इंटू थ्री हो रहा है तो एलएचएस विल ऑल्सो बी मल्टीप्लाइड विथ थ्री एंड द इंक्रीज बिकम्स 3/8, जस्ट लाइक द प्रीवियस क्वेश्चन. सो द इंक्रीज वैल्यू बिकम्स हाउ मच, 8 + 3/8, दैट इज नथिंग बट 11/8. This is one way of thinking, looking at it. The other way of looking at it is 37.5%, right, can be written as 375 by 1000 and then you cut it by 125. So again you get that fraction. Ye numbers you need to be very clear with. So that becomes 3/8. These both ways, please note it down and tell me if this is clear. Either ways you can identify this, but you know, the faster you get with these things, the better you overall your performance improves. Note it down, everybody.
Yes, Jishan, 37.5% increase, right? So, ye kitna ho jayega? 375 by 1000 hoga? Jishan, is this point clear? Because by 100 hota hai na, aur 0.5 hai, to by 1000 ho jayega. Ab isko 5 se cut karo to bar bar. Kya to tumko directly agar ye samajh mein aa raha hai, 125 into 3 is 375. And 125 into 8 is 1000. तो ठीक है, अदरवाइज 5 से कट करना पड़ेगा टिल यू गेट इट इनटू द लोएस्ट फ्रैक्शन फॉर्म एंड देन इट इज 3 बाय 8 का इंक्रीज सो दैट विल बिकम हाउ मच द मल्टीप्लायर विल बिकम 11 बाय 8 सो आई होप नाउ एवरीवन नीड्स टू अंडरस्टैंड ये सारी चीजें आप प्रैक्टिस करोगे इन टर्म्स ऑफ नंबर्स मल्टीप्लीकेशन एडिशन यू विल गेट बेटर एट इट राइट नेक्स्ट लेट मी टेक यू टूवर्ड्स अनदर इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट इन दिस टॉपिक एंड नाउ वी आर गोइंग टू लर्न परसेंटेज इंक्रीज डिक्रीज हाउ टू फाइंड दैट हियर वी विल फोकसिंग ऑन वैल्यूज राइट एंड टेकिंग वेरिएबल्स है ना तो नाउ व्हाट डू वी डू व्हेन वी हैव अ केस जहां पर परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज करना होता है वो देखते हैं वैल्यू चेंज नहीं अभी हम लोग वैल्यूज देखते हैं ना फाइनल वैल्यू इनिशियल वैल्यू अब परसेंटेज निकालेंगे ठीक है तो देयर आर टू बेसिक थिंग्स सबसे पहले तो इफ यू सी द फंडामेंटल इज वेरी सिंपल फाइनल वी ऑल नो दिस फॉर्मूला राइट किसी को कहीं भी नोट करना होगा तो करते जाना फाइनल माइनस इनिशियल बाय इनिशियल 100 दिस इज गिवन अस परसेंटेज चेंज Everybody, this is what we have learnt at school. Yes. Let's say initial value is 40, final value is 60. What is the percentage change? Nikalo. Bahut simple. What is the percentage change? Yes. 20 by 40 into 100. So, जितना सिंपल ये था इज दिस वेरी सिंपल अब ये वाला बताओ तो इनिशियल वैल्यू इज हाफ फाइनल वैल्यू इज 2 by 3. Now, what is the percentage change? Good. Good. जल्दी सबको ही करो ओके जी शान गुड राइट सो टू डू दिस फास्ट लुक एट दिस एवरीबडी I can treat this formula like this also. I can write this formula as final by initial minus initial by initial is 1 into 100. ऐसा भी लिख सकते हैं तो इसका मतलब हुआ जस्ट फाइंड द रेशियो ऑफ फाइनल बाय इनिशियल एंड माइंड में उसमें से 1 सबट्रैक्ट करो इनटू 100 करो तो इन केस ऑफ डेसिमल ये फास्ट वर्क कर लेता है देखो फाइनल बाय इनिशियल तो 2 बाय 3 डिवाइडेड बाय 1 बाय 2 फाइनल बाय इनिशियल किया तो क्या आ गया 4 बाय 3 नाउ यू नो 4 बाय 3 इज 1.33 है ना तो 1.33 मतलब माइनस 1 इंटू 100 का क्या मतलब हुआ ये इट इज बेसिकली यही कि डेसिमल वाले पार्ट को मल्टीप्लाई कर देना तो 33.33 डिड एवरीवन अंडरस्टैंड दिस मेथड व्हाट आई डिड हियर This is more helpful when you are talking about cases involving fraction. So
60 वाला 60 एंड 40 वाला भी केस था, जस्ट फाइंड 60 बाय 40, नो 60 बाय 40 इज हाउ मच 1.5 एंड लुक एट इट एंड से 50%, 1 से कितना ज्यादा है 0.5 यानी 50%, इतना सिंपल। स्कूल में ऐसे नहीं करते थे हम लोग, सबको समझ में आ रहा है? जस्ट फाइंड आउट द फाइनल वैल्यू बाय इनिशियल वैल्यू और जो यू गेट द नंबर उसमें से माइनस 1 करके इंटू 100 करो। आर वी क्लियर हियर? राइट, सो नाउ इफ आई टेल यू फाइनल 30 इनिशियल वैल्यू इज 25, कैसे निकालोगे अब परसेंटेज चेंज? वो माइनस करके नहीं जरूरत है, जस्ट राइट 30 बाई 25, दैट इज 6 बाई 5 होगा आंसर। बोलो करेक्ट, सिंपल एवरीवन। गुड, सो दिस डिस्कशन टिल नाउ वाज ऑन परसेंटेज बेसिक, हाउ टू टेक वेरिएबल्स, हाउ टू टेक द बेस, दिस इज वेरी वेरी फंडामेंटल टू सॉल्विंग बेटर। आई होप दिस बेसिक फंडामेंटल इज क्लियर। हम लोग एडवांस जाएंगे ना, वी हैव टू कंप्लीट एवरीथिंग, प्रॉफिट एंड लॉस, फॉल्टी इंस्ट्रूमेंट, वी हैव टू कवर ये इंटरेस्ट, वी हैव टू कवर लोन्स, ये सारी चीजें हम लोग कवर करेंगे, बट ये जो बेसिक है ना ये सब में कॉन्स्टेंट रहेगा। वेरिएबल का चॉइस इज फंडामेंटल, वी विल ऑल्सो कवर सक्सेसिव परसेंटेज, है ना, दो थिंग्स वी विल डू, बट अंडरस्टैंडिंग ऑफ वेरिएबल्स इज द बेसिक प्रेमाइस ऑफ अंडरस्टैंडिंग दिस टॉपिक, एंड आई होप ऑल ऑफ यू गाइज हैव गॉट इट एंड यू हैव मेड नोट्स।